भाई क्या व्यू है माशाल्लाह। ये हमारा दोस्त है, ये भी ट्रिप पे आने वाला था। क्या एक्सीडेंट हुआ क्या? यहाँ से क्यों हिलाई मेरा जी मूत लगा, यहाँ पर ही मूतने लगा है, बॉटल में मूत लगा है। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज है हमारा मनाली का दूसरा दिन। आज हम लोग या तो सिंकुला पास जाएंगे या फिर कोक्सर साइड जाएंगे, उधर से आगे रोहतांग पास अगर जाने मिला तो आगे जाएंगे। तो जर्नी स्टार्ट होता है। हम लोग होटल से निकल के गाड़ी पार्किंग से निकाल दिए हैं और हम लोग निकल चुके हैं। अब वीडियो वगैरह उस वक्त नहीं बना पाए क्योंकि वैसा सेटअप नहीं कर पाए, जल्दी जल्दी निकलना पड़ा, उठने में लेट हो गया था इसलिए। तो चलिए आगे का जर्नी देखते हैं। आज का पूरा दिन इसमें बहुत कुछ है, हम लोग का कमेंट्री, स्ट्रगल, एडवेंचर, थोड़ा बहुत लड़ाई झगड़ा के बारे में, सब कुछ। कहाँ जाते भाई हम लोग? 150 रुपये एक्स्ट्रा लग गया है पार्किंग का। अरे ओवर टाइम हो गया, सुबह 8 बजे कैसे उठते हैं? ओवर टाइम की दिक्कत नहीं है, मैं बता रहा हूँ क्या। ये मेरा भाई आयुष भाई, इसने मेरे को सुबह 6 बजे उठाया। मैं उठा, वॉशरूम जाके वापस हो गया। भाई उठा, वापस उठा कि भाई इसको सुबह उठाएं, ये बोलता है ओवर टाइम में कितना लेगा, 500 लेगा, फेंक देंगे मुंह पे। चलता है 500 के 1000 लगेगा, नींद पूरी होनी चाहिए। उसकी बात सुन के इतना खुशी हुआ कि हम भी सो गए। पहाड़ दिखा भाई, भाई वहाँ पे जाना। ये तीसरा दिन बल्ब दिखा भाई ऊपर, दिख नहीं रहा होगा आपको? हाँ दिख रहा था, दिख रहा। हमको एक्सपेंसिव गिफ्ट्स या कुछ भी चीजें नहीं चाहिए। दोस्त, बढ़िया दोस्त, कुछ नहीं चाहिए। हमको एक गाड़ी चाहिए, उसके अंदर 4 दोस्त होने चाहिए, ठीक है। बर्फ देखने जा रहे हैं, बर्फ हो या ना हो, बर्फ बना देंगे बंदे। ये है 4 गाड़ी में 4 बंदे होने चाहिए। और बंदे में पुराने स्कूल वाले हो तो और भी बढ़िया भाई। व्यू दिखा, व्यू चेक कर मतलब चेक कर। ये व्यू है भाई। ये सब पूरा ये हमारा दोस्त है, वो सुना है ना, दिखा मगर जाने का नहीं। दिखा। ये हमारा दोस्त है, ये भी ट्रिप पे आने वाला था, लेकिन ये क्या है कि अपनी गर्लफ्रेंड के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए हम लोग के साथ नहीं आया। कुछ ज्यादा ही बजट फ्रेंडली ट्रिप पे हाँ, हो गया तू भाई, अमन तू गया। लड़की के लिए दोस्तों को धोखा देने वाला लड़का निकला ये। फॉलो किया था भाई, अनफॉलो किया था। इंस्टा पे अनफॉलो कर दिया हम लोग को। ओ भाई क्या व्यू है। इन द सर्विस ऑफ द नेशन। घूमे बंजारे हमें गलियां आगे होगा क्या। होगी जब हालत करके याद आने लगी फिर घर की, बोतल का ढक्कन खोला, कसर मिटा दी जिंदगी भर की। ये है एक छोटा सा पलचन ब्रिज जो कि मनाली से लगभग 10 से 11 किलोमीटर दूर है। सोलांग वैली हो गया, अटल टनल वगैरह जाने के लिए ये ब्रिज के थ्रू ही जाना पड़ता है। ये भाई लोग अपना अपना ड्रेस चेक कर रहे हैं, साइज के हिसाब से मिल जाता है।
भाई ये एक्सीडेंट हुआ है, उम्मीद करता हूँ हमारा ऐसा एक्सीडेंट ना हो। अच्छा वो ट्रैवलर ने मारा है। क्या हुआ भाई? ट्रैवलर का देख क्या हाल किया है भाई क्या एक्सीडेंट हुआ है, क्या खतरनाक। सामने से बेसी स्पीड में आ रहा होगा। पूरा घुमा दिया नीचे का। हो सकता है मोटर निकाल रहा देख होगा। अमन वन डे तू भी वन डे ब्रो देख ले सामने देख और ऐसे ही पीछे हम लोग रहेंगे। ऐसी गाड़ी से हम लोग पीछा करेंगे हाँ, कहीं तेरा फील्डिंग ना सेट कर रही है वो। मैं सेट कर रही हूँ दोनों को उड़ा देंगे तू तो उसके बिना जी नहीं पाएगा खा लेंगे, क्या दिक्कत है। जाम भी तो खत्म ही हो गया है, तो खा लेंगे। हाँ तो देंगे हम लोग देंगे टेंशन क्या ले रहा है अभी यहाँ पहुँच के हमारा नेटवर्क हो गया है ख़त्म लगभग। नेटवर्क एकदम नहीं आ रहा, ना कॉल नेट कुछ नहीं चल रहा है। और 5-6 किलोमीटर दूर है हम लोग अटल टनल से। ये यहाँ का व्यू है। यहाँ रुक के थोड़ा मैगी वैगी खा के फिर आगे बढ़ेंगे। हाँ, दो मैगी। कितने करके मैगी? 70 का। चलिए 4 लगा दी। गाड़ी यहाँ पे ना थोड़ी देर वापस जाके भाई गाड़ी का जो एक्सीडेंट फॉलो कर देगा वो। गाड़ी का जो एक्सीडेंट है भाई पूरा नीचे का घुस गया था। वो ऐसे घूम गया था भाई। ना ऐसा लगा था वो टॉय कार से मोटर निकाल रहे हैं हम लोग। हो गया भाई का मूड खराब हो गया था भाई को एक मूवी में सेट कर दिया भाई स्लो नहीं मैं जानबूझ के बैक कर रहा हूँ। आगे बढ़ाने टाइम बैक कर आगे मत बढ़ा बड़ा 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 इस काम से मैं कहाँ गया भाई बोले तो चार गाड़ी पीछे है चार गाड़ी पीछे है हाँ, वो और पीछे होता जाएगा। दूरी बना रहा है। हाँ चालू है भाई, चालू है। गलत हो गया। पानी गुलाबी टल्ली टल्ली हो लहरे मछलियाँ भी शराबी मेरी ठर्री मेरी ठर्री तेरी सोनिए रोकना हमको भी रज के गुल मिल लौंडा गुल मिल लौंडा गुल मिल हमें बर्फ़ देखने नहीं मिलेगा क्योंकि अभी तक स्नोफॉल नहीं हुआ है मनाली में। और शिंकुला पास में बर्फ़ है, लेकिन पिछली बार वहाँ जा चुके थे, इसलिए इस बार हम लोग कोकसर जा रहे हैं। तो भाई अब हम लोग अटल टनल पहुंचने वाले हैं। लगभग 4-5 किलोमीटर और है। अब हल्का हल्का बर्फ हमें देखने मिल गया। रास्ते में भी थोड़ा स्लीपरी हो गया है। भाई क्या व्यू है माशाल्लाह। ठीक है रहने दे, अभी घूम जाएंगे तो हट गया सूरज। 350 किलोमीटर चला के लेके आया, वो नहीं देख रहा तू। वो नहीं बोला भाई। एक सेकंड भरोसा करो सारिफ पे। हम लोग इज्जत करते हैं समझ नहीं रहा अभी पूरा गंदा है ये अपन आ गए भाई अटल टनल के गेट के पास। तो चेक करेगा, कोई बात नहीं, करने दो। चलने दे। आगे रुकने मिल रहा है, आगे कोई नहीं रुक रहा है।
देखते हैं क्या बोल रहे हैं। बस ये पास और चेक करें। बढ़िया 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 बढ़िया। चल बात उतरना। उतरना है। जाओ भाई फोटोग्राफर साहब बाहर आ जाओ बिल्कुल बिल्कुल। और देखना तो एकदम जी जी सर, देखिए देखिए ये व्यू देखो यार। ये जो गेट है इस रुकना आगे नहीं ना खींचेंगे। ये जो गेट है इससे आगे हम लोग गाड़ी नहीं लगा सकते, इसके पहले ही गाड़ी लगा के फ़ोटो खींचना होता है। गाड़ी अभी तो पास वास का कुछ ज़रूरत नहीं पड़ता है, जस्ट गाड़ी हल्का फुल्का चेक होता है बस, और ज़्यादा कुछ नहीं। तो हम लोग अभी फ़ोटो वगैरह लेंगे, इसके बाद आगे जाएंगे। ये देखो गाइस, ये बल्ब देखो, काफ़ी कम बल्ब है। नहीं तो वो जो ब्लैक ब्लैक ग्रीन ग्रीन घास दिख रहा है ये सब कुछ नहीं दिखता, पूरा वाइट दिखता है। यहाँ फोटो नहीं लेंगे। हाँ आगे वापस आके लेंगे। जा पीछे जा। पीछे। भाई ये हम लोग अटल टनल घुस रहे हैं, एंट्री हो रहा है। ये वाला वीडियो रील के फॉर्म में रहेगा, लाइक पोर्ट्रेट मोड में रहेगा, लैंडस्केप में नहीं रहेगा। सफा कंधों पे मेरा रास्ता, ले चला मुझे रास्ता गहरे समुंदर में। ओ इलाही मेरा जी आए आए, इलाही मेरा जी आए आए। बोला मैप तक मान ले। भाई नेटवर्क चला गया इसलिए गाना बंद हो गया है। नेटवर्क या नहीं, कोई ना, नेटवर्क तो जाएगा ही। मैप जल्दी लगा वहाँ वहाँ करना। मैप कैसे लगेगा? नेटवर्क आने दो। हाँ वो लग जाएगा, चलना। जो नकली लोग कहते हैं, ये सब नकली बर्फ लगा के ला के गिराया है ये लोग यहाँ पर सब। ये जो पहाड़ पर है ये असली है सब, ये सब असली। इधर तो कुछ है ही नहीं भाई, नीचे कैसे आ जाएगा? बस सब ला ला के गिराता है। काफी जाम है, अब आगे जाने मिलेगा कि नहीं पता नहीं, देखते हैं। एक गाड़ी के लिए रास्ता है, काफी तेज हवा चल रहा है। ये व्यू देखो भाई, अच्छा यहाँ काम चल रहा है इसलिए ऐसा है। ओके, हाथ वाथ पूरा सुन हो जा रहा है। वाह, हेवी डिस्कवर भाई। नाइस नाइस नाइस। ग्लव्स पहनना पड़ेगा अब लग रहा है। तो बूथ लगा यहाँ पर ही मुझसे लगा है, बॉटल में मुझ रहा है। देख हम दिख रहा है। चांद अबे जाम देख, वो भी साइड का है। वो इस साइड का है, अभी आगे मतलब अभी खुला है ना, चल हो जाएगा। खुला ही तो अभी हम लोग को जाने का। हम लोग लगभग आधा से 1 घंटा जाम में खड़े रहे। उसके बाद ये पुलिस वाला हम लोग का जाम खुला है। अभी हम लोग आगे जा रहे हैं। अब आ गया है अच्छा व्यू। ये कोक्सर आ गया भाई। वेलकम टू कोक्सर बॉडी का।
जितना अंदर जा सकते हो उतना अंदर चले, लास्ट चले। भाई अब जाम में फंस जाएंगे पूरा। नहीं ना, तुम्हारी साइड लगेगा आगे जाके, जगह तो सही है। साले साले कैसे कैसे गाइस कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? रुक रुक, सिगरेट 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 है, सिगरेट सिगरेट सिगरेट। ओह नशे में लग भी नशे में रहा है। तो ये बड़ा हो गया हम लोग से, इससे नहीं लेना। थोड़ा चला बर्फ पर थोड़े सेट लाइफ। भाई स्पाइडरमैन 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 स्पाइडरमैन। चेकिंग कर Do you feel my heartbeat? हम लोग कोकसर पार करके रोहतांग पास से पहले रोक दिया गया है, गाड़ी आगे जाने नहीं देता, पैदल जाना पड़ेगा। तो ये हमारा गाड़ी यहाँ पार्क हो गया है। ये पीछे का व्यू है जहाँ इस पहाड़ पर बर्फ नहीं है, यहाँ बर्फ भरा हुआ है। वीडियो बनाने के लिए ग्लव्स निकालना पड़ता है, हाथ काम नहीं कर रहा है, मतलब हाथ थोड़ा भी हिला तो फोन दे जाएगा, अंदर से भीग जाएगा। तो जैकेट उसके ऊपर ले लेना, मेरा ही भीगेगा नहीं, लेकिन उससे अंदर नहीं भीगेगा, बाहर नहीं भीगेगा, पानी निकल जाएगा। पैंट भीग जाएगा, पैंट। और पैंट भीगे ना, समझना सील हो जाएगा। हाँ तो जाएंगे ना, अभी माइनस में है, बहुत जरूरत नहीं है भाई, जरूरत है। चल जूता पहन ले भाई, छोड़ो, हाँ भाई मेरे को दे। पहन लेंगे जूता। हम ये जैकेट उतार के ठीक है भाई, हम लोग अब ड्रेस पहनने के लिए जा रहे हैं। जैकेट दे दे भाई। So boys, ready? भाई यार रेडी। 4 घंटा जाम में फंसने के बाद फाइनली हम लोग यार अपन लोग स्नो ड्रेस पहन लिए, जूता वूता के साथ रेडी हो गए, अब जाएंगे आगे। और भाई हमको पहली बार यहाँ पेंगुइन देखने को मिला। आप लोगों को देखना पेंगुइन, ये देखो पेंगुइन। नाक भाई देखो यार, ठंड है और क्या व्यू है। देखो हमने पैसा बचाया, प्लान अचानक बनाया आए, ठीक है। कुछ हमारे ग्रुप में लास्ट मोमेंट में कैंसिल किया उन्होंने, ठीक। तो भाई तुम्हें मैं एक ही चीज बताना चाहूंगा, मैं घर में भाई पैसा खर्चा करोगे तभी जाके ऐसा व्यू मिलेगा। व्यू चेक करो इन लोग को भाई, बार बार ग्रुप ट्रिप नहीं होती है, हर एक बार प्लान नहीं होती है सक्सेस। बट हम 4 जन हैं जो सिर्फ मैं ये हम ही 4 मलंगी हैं जो प्लान सक्सेसफुल बना लिया भाई। ना वो भी 2 दिन का अंदर प्लान बना हमारा, 2 दिन का अंदर। मेरा तो कॉलेज से मैसेज आ गया था, लास्ट तक कैंसिल ही था। 2 दिन पहले सब डिसाइड हुआ, बैग पैक किया आ गए। इसको हमने कैसे उठाया हमको पता है। रात से चाय पीने चलते हैं और इसको बेचारे, ये तो बेचारा अपना कपड़ा भी लेके नहीं आया, हमारा कपड़ा पे घूम रहा है। और इसके कॉलेज वाले कॉल पे कॉल कर रहे हैं भाई, क्या बोले हम। बोलता है नीचे आ, लेके आ गया। वो तो आधा रास्ता में थोड़ा रिक्वेस्ट किए तो जैकेट वैकेट लेने दिया है सारा। जैसे पूछते हैं, प्राइस पूछते हैं। ये देखो रास्ते में ही बस दिख, क्या प्राइस है भाई, क्या प्राइस है ये सब का? जी क्लोज हो गया। अच्छा क्लोज हो गया। ऐसे प्राइस क्या रहता है? 3 से 4। कितना बजे आना पड़ेगा जब मिल जाएगा, ओपन रहेगा? 4 बजे से। ठीक है भाई, चलो ठीक है, शुक्रिया भाई।
मुनवक कर नहीं पकड़ना तो हो पाता है ज्यादा ही हो जाएगा नहीं करना नहीं करना पेंगुइन वॉक कर तो है ना भाई ऐसे तो होता है भाई ये व्यू है भाई फोटो ले चला उसके बाद हम लोग फ़ोटो वीडियो रील वगैरह शूट किए, मज़ा मस्ती किए सबको मिल करके। तुम इसे फैला दो। ठीक है बाकी तो 2 ही रहेगा इसको पकड़ ले चाचा ठीक है हो जाएगा वो ट्रांजैक्शन रील में ये सब थोड़ा सा हम क्लिप आ तुम्हारे जाएगा चाचा नहीं तुम हमारे मामा नहीं भाई जल्दी फोन लेके निकलेंगे। भाई जग जाओ उग जाओ बहुत चोट हटे हटे स्नो की वजह से काफ़ी स्लीपरी था तो पहाड़ पे चढ़ना पॉसिबल नहीं होता है ऐसे, इसलिए वायर वगैरह बंधा हुआ है, तार वगैरह बंधा हुआ है, वो पकड़ पकड़ के हम लोग चढ़े थे। अब अंधेरा हो गया तो उतर रहे हैं वापस जाने के लिए। आराम से भाई आराम से अब हम लोग निकलेंगे भाई, मजा तो काफी आया। कार यहाँ पे खत्म हो गया, अपन लोग आ गया नीचे। ये देखो यहाँ पे मेरा हो गया है। एक्सपीरियंस बताओ भाई कुछ। मजा तो सही में यार मजा तो आया बहुत। पूरा मजा रहा लेकिन यही बोलूंगा कि जो भी आए पूरा सबसे पहले आओ भाई आओ, सब कुछ जम जा, हाथ तो काम नहीं कर रहा है। ग्लव्स मैं सोच रहा था गाड़ी क्यों चलाऊंगा। गाड़ी चला रहा है सुन पहले ना 15-20 मिनट पीछे वो वहाँ पे हाँ हीटर चला लेंगे, वो बगल में आग जल रहा था वहाँ पे। अच्छा बॉडी पर गर्म करेंगे पैर करना हाँ पैर हाँ दोनों पैर तो कर लेना भाई, कहीं ऐसा ना ब्रेक ही ना लगे तेरा। नहीं वो तो पैर तो गर्म करेंगे भाई बिल्कुल। देख अगर एक बार गाड़ी गर्म हो गया तो कोई दिक्कत अंदर नहीं है। ब्लोअर चला लेंगे। लेकिन भाई हमारा ट्रिप सक्सेसफुल रहा, बिल्कुल मजा आया मजा। ठीक है गाइस, आज का डे यहीं पे एंड होता है हमारा। बाय बाय गाइस, अल्लाह हाफिज। तुम लोग भी घूमो और आज का ब्लॉग ना हो तो कमेंट करो, मैसेज में DM में आ जाएगा रिप्लाई। अल्लाह हाफिज गाइस।